आपके पास iQOO Z6 है, Z6 Pro है, Z6 लाइट है, तो उसके अंदर कैमरा शटर साउंड हो या फिर कैमरा टाइमर हो, उसको कैसे बंद कर सकते हैं। सबसे पहले आप कैमरा पे जाओगे। अगर मान के चलो आपके फ़ोन में कभी भी टाइमर लग जाता है तो यहाँ पे सबसे पहले टाइमर का ऑप्शन आता है। आप कोई भी फ़ोटो क्लिक करते हैं इस तरह से आपके फ़ोन में टाइमर चलता है। तो इस टाइमर को बंद करने के लिए ऊपर की साइड ही यहाँ से आपको ऑफ का ऑप्शन आएगा, यहाँ से आपको टैप कर लेना है, यहाँ से आपका कैमरा टाइमर बंद हो जाता है। अब रही बात दूसरी की, जब भी आप कोई फ़ोटो क्लिक करते हैं तो इस तरह से आपके फ़ोन में साउंड आता है, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में कैसे बंद कर सकते हैं इसका साउंड। तो बंद करने के लिए करना क्या, सबसे पहले यहाँ पे सेटिंग का आइकन दिखेगा, इस पर आपको टैप कर लेना है, मोर सेटिंग पे जाना है, यहाँ पे आपको दिखेगा शटर साउंड, इसको जाके आपको बंद कर देना है। जैसे ही बंद कर देंगे यहाँ से कैमरा साउंड बंद हो जाता है। बाकी ये लोकेशन होता है, तो अगर आप इसको इनेबल करके रखते हो, आप कोई भी फ़ोटो क्लिक करेंगे, अब नीचे की साइड ऐसे जाके ऐसे एक बार स्वाइप कर दोगे तो आपका कैमरा लोकेशन आ जाता है। तो इस कैमरा लोकेशन को जाके आप बंद कर लीजिएगा अगर आपके फ़ोन में ऑन होगा तो। बाकी जिनको लगाना वो आप अपने फ़ोन में लगा भी सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।